अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों, ये देखो कंपनी वालों की फराट। अभी ये इसी तरह बेचना है। अभी देखना, ये मैं पैकेट खोल के आप लोगों को दिखा रहा हूँ। बिल्कुल फ्रेश चीज है। देखो ये कैप्सूल के अंदर आपको नजर आ रहा है वाज़े। Видео, которое ты скинул, решил проверить. Лекарство от отравления. Давайте посмотрим. Так, вскрываем. В капсуле были гвозди. Пиздец.